सत श्री अकाल विद्यार्थियों, अज आप दसवीं जमात का नवा टॉपिक लैके हाजिर हो राजे। आप पहला दो टॉपिक कर चुके हैं, अज आप करांगे तीसरा टॉपिक, तीजी इकाई जो हैगी दो चलां वाली रेखीय समीकरण वाली। इस अध्याय बारे आप राजे नौवीं जमात विच भी पढ़ चुके हैं, जिहड़ी नौवीं जमात विच चौथी इकाई सी राजे, उहदे च आप दो चलां वाली रेखीय समीकरण बारे पढ़िया सी। दो चल, चल मतलब कि जिहड़ी संख्यावां चलदियां फिरदियां, आपां उहनां नूं मंनदे सी जिवें एक्स वाई जैड, कि संख्यावां चल संख्यावां। दो चल वाले जिस ते दो चल वरते हन, चाहे एक्स वाई, चाहे ए बी, यू वी, ठीक है, एस टी, कोई मर्जी दो चल वरते जाण, आपां उहनां नूं की बोलदे सी, दो चलां वालियां समीकरणां। हुण गल की, आपां पहलां सारा कुछ बहुपदां बारे पढ़िया, दूजे चैप्टर च बहुपद बारे पढ़िया। हुण इह समीकरण की हुंदी है, जदों कोई आपणे कोल की है कोई भी जेड़ा बहुपद है, जो इज इक्वल टू जीरो दे आंदा है तो वह की बन जाती है, समीकरण बन जाती है। जो हम आपको बहुपद मैं लिखने लगी है, जो आप तीन एक्स, ठीक है, ये समीकरण है, तीन एक्स प्लस चार वाई, ठीक है। जे मैं इतने कला दो लिखता, यह तो बन गया अपने को बहुपद, ठीक है। जो मैं इन इज इक्वल टू जीरो लिखता तो यह की बन गई अपने को समीकरण। ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਬਰੀਫ ਚ ਪੜਿਆ, ਚੌਥ ਨੌਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹਦੇ ਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹੀ ਕੁਸ਼ਚਨ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬਹੁਪਦ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਸਮੀਕਰਨ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਐਸ ਫੋਰਮ ਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦਿੱਤਾ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਥ੍ਰੀ ਐਕਸ ਮਾਈਨਸ ਚਾਰ ਵਾਈ ਇਜ ਇਕਲ ਟੂ ਨੌ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐਸੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਐਸ ਫੋਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਖੋ, ਐਸ ਫੋਰਮ ਚ ਰੀਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰੋ। ਨੌਵੀਂ ਜਮਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਸੀ, ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਐਕਸ ਨਾਲ ਜੋ ਵੈਲਿਊ, ਜੋ ਚੱਲ ਨਾਲ ਵੈਲਿਊ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦੇ, ਕੋਫੀਸ਼ੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਗੁਣਾਂਕ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਐਕਸ ਦਾ ਗੁਣਾਂਕ ਕੀ ਹੈ, ਤਿੰਨ ਆ, ਵਾਈ ਦਾ ਗੁਣਾਂਕ ਕੀ ਹੈ, ਚਾਰ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਚ ਦਿੱਤੇ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਜਿਹੜਾ ਐਕਸ ਦਾ ਗੁਣਾਂਕ ਕੀ ਏ ਹੈ, ਵਾਈ ਦਾ ਗੁਣਾਂਕ ਕੀ ਹੈ ਬੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਬਿਨਾਂ ਐਕਸ ਵਾਈ ਬਿਨਾਂ ਮਤਲਬ ਚੱਲ ਸੰਖਿਆ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਖਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਬੋਲ ਦਿੰਦੇ, ਕੋਨਸਟੈਂਟ ਬੋਲ ਦਿੰਦੇ ਰਾਜੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸੀ ਕੀ, ਇਹਦੇ ਚ ਕੋਨਸਟੈਂਟ ਵੈਲਿਊ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਚੇਂਜ ਮਤਲਬ ਵੇਰੀਏਬਲ, ਆਪਾਂ ਸੋਰੀ ਕੋਨਸਟੈਂਟ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਸਿੰਪਲ ਕਹੋਗੇ। ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਤੀਜੀ ਇਕਾਈ ਦੇ ਅਧਿਆਇ ਚ ਆਪਾਂ ਜੋ ਕਰਨਾ, ਇਹਦੇ ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਸਮੀਕਰਨ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਲਿਖਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਦੋ ਐਕਸ ਜਮਾਂ ਤਿੰਨ ਵਾਈ ਬਰਾਬਰ ਪੰਜ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਜੋ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਸਮੀਕਰਨ ਚ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਦੋ ਮੁੱਲ ਦੇ ਦੇਣ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਐਕਸ ਇਜ ਇਕਲ ਟੂ ਵਨ ਹੈ ਤੇ ਵਾਈ ਇਜ ਇਕਲ ਟੂ ਕੀ ਹੈ, ਵਨ ਹੈ। ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਮੁੱਲ ਹੈ, ਜੋ ਚੱਲ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦੇ ਮੁੱਲ ਦਿੱਤੇ ਹੈ, ਕਿ ਇਹ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਸਮੀਕਰਨ ਨੂੰ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਕਰਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਆਏ, ਇਹ ਵੀ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਜੇ ਇਹ ਵੈਲਿਊ ਇਹਨੂੰ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਕਰ ਗਿਆ, ਇਟ ਮੀਨ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐਕਸ ਤੇ ਵਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੁੱਲ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਆ ਗਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਲ ਭਰਾਂਗੇ, ਇੱਕ ਭਰਤ ਐਕਸ ਦਾ ਮੁੱਲ ਵੀ ਤੇ ਵਾਈ ਦਾ ਮੁੱਲ ਵੀ ਇੱਕ ਭਰਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੋ ਏਕਮ ਦੋ, ਤਿੰਨ ਏਕਮ ਤਿੰਨ, ਦੇਖੋ ਪੰਜ ਇਜੀਕਲ ਟੂ ਪੰਜ ਆ ਗਿਆ। ਇਟ ਮੀਨ ਦੋਨੋਂ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਇਜੀਕਲ ਟੂ ਕੀ ਆ ਗਿਆ, ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਆ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਇਟ ਮੀਨ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਹੈ, ਸਮੀਕਰਨ ਨੂੰ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਲੀ ਸਮੀਕਰਨ ਹੈਗੀ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਤੀਜੀ ਇਕਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਦਿੱਤੇ ਹੋਣਗੇ ਰਾਜੇ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦੋ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਦੋ ਚਾਲਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਇੱਕ ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਆਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਦਿੱਤੀ ਹੋਊਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਨੇ ਆ। ਦੋ ਚਲਾਂ ਵਾਲੀ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਦੇ ਰਾਜੇ ਤੀਸਰੀ ਇਕਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਦਿੱਤੇ ਰਾਜੇ, ਚਾਰ ਮੈਥਡ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਆ। ਪਹਿਲਾ ਮੈਥਡ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਾਜੇ, ਜੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦਿੱਤੀ ਇੱਥੇ, ਏ ਏ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਬੀ ਵਾਈ ਇਜ ਇਕਲ ਟੂ ਸੀ ਵਨ, ਏ ਵਨ ਲਿਖ ਦਿਓ। ਦੂਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਏ ਟੂ ਐਕਸ ਪਲੱਸ ਬੀ ਟੂ ਵਾਈ ਇਜ ਇਕਲ ਟੂ ਸੀ ਟੂ। ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦੋ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਇਕਾਈਆਂ ਚ। ਇਹਦੇ ਚ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੱਸਣਾ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਨ ਇਹਨਾਂ ਚ ਕੀ, ਆਪਾਂ ਐਕਸ ਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੈਲਿਊ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਜੇ ਦੋਨੋਂ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸ ਤੇ ਵਾਈ ਦੇ ਮੁੱਲ ਨੇ ਦੋਨੋਂ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰ ਗਿਆ, ਇਟ ਮੀਨ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸ ਤੇ ਵਾਈ ਦਾ ਮੁੱਲ ਕੀ ਹੈ ਉਹੀ ਹੋਊਗਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਹੁਣ ਮੇਨ ਕੀ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜਿਵੇਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦੋ ਸਮੀਕਰਨਾਂ, ਲੈਟਸ ਸਪੋਜ਼ ਦਾ ਦੋ ਸਮੀਕਰਨ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦੇ, ਹਾਂਜੀ ਰਾਜੇ, ਆਪਾਂ ਦੋ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਦੋ ਚਲਾਂ ਦੀਆਂ ਰੇਖੀ ਸਮੀਕਰਨਾਂ ਦੇ ਜੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਹੱਲ ਕਰਨਾ। ਨੌਵੀਂ ਕਲਾਸ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਜੋੜੇ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦਸਵੀਂ ਕਲਾਸ ਚ ਦੋ ਮਤਲਬ ਜੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਕਿਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਹੱਲ ਕਰਨਾ, ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਮੈਥਡ ਦਿੱਤੇ ਰਾਜੇ। ਚਾਰ ਮੈਥਡ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਹਿਲਾ ਮੈਥਡ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਲੇਖ ਵਿਧੀ,
इन बोलते हैं ग्राफिक मेथड। दूसरा होंगे थोड़े को राजे विलोपन विधि, इंग्लिश बोलते एलिमिनेशन मेथड। चौथा होंगे राजे थोड़े को थोड़ी तीजा होंगे थोड़े को प्रति विस्थापन विधि, इन बोलते राजे सब्स्टिट्यूशन मेथड। चौथा होंगे थोड़े को राजे तिरछी गुणा विधि, तिरछी गुणा विधि, इन्हें इंग्लिश बोलते क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन मेथड। राजे हम आप इन्होंने बारे में समझा गए, पहले आप दो चलावे रेखीय समीकरण जोड़े लिखा गे ए वन एक्स प्लस बी वन वाई इज इक्वल टू सी वन, नेक्स्ट इज दी ए टू एक्स प्लस बी टू वाई इज इक्वल टू सी टू, क्योंकि मैं लिखते इन जो तुम ब्रीफ आप चंकी तरह समझा आप पहला लिखा गे कि समीकरण है, जिम्मे मैं सपोज करो आप लिखे आप समीकरण चाहिए अपने को दो एक्स जमा तीन वाई बराबर छे, इसलिए मैं तीन एक्स माइनस चार वाई बराबर पांच, ठीक है एक आ लिख ली। उस बाद आप लिख दिए एक तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर पांच, नेक्स्ट मैं लिख ली छे एक्स प्लस अठ वाई बराबर सत्त, तीजे नंबर से मैं लिख लूंगी नेक्स्ट स्टेप लिख लेने आप एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू टू, मैंने टू एक्स प्लस टू वाई इज इक्वल टू फोर, ठीक है ना। जो मैं तीन समीकरण लिखे हैं इन्होंने टू आपको पता करा की है, और तुझे ये देखना है कि जेड़ा हम मैं दो हरेक के दो समीकरण लिखे हैं दो जोड़े ले है, हरेक के ए वन अलग है बी वन अलग है सी वन अलग है ए टू बी टू सी टू, ठीक है पहले पहले मुल लिखा की है तुम इन्होंने उपर ही मैनशन कर सकते हो। हम देखो थोड़े कोल आ सवाल है ये पर मैं लिख लिया ए वन आ की अपने को बी वन आ अपने को है सी वन, सेम आह क्या ए टू एक ही अपने को बी टू एक ही अपने को सी टू, ठीक है ना जी। सेम इधर भी आके अपने को ए वन बी वन सी वन ए टू बी टू ते सी टू, सेम इधर आज कुछ भी नाल ना हो तो की ला दें वन लाई दें ए वन बी वन सी वन आ ए टू बी टू ए सी टू, मैं सारा कुछ मैनशन करता सारा दे हर एक एक्स वाई दे कोएफिशिएंट मैं सब नु मैनशन करता उपर राजे। हुण की आपा चेक करना है कि यह केड़े जिहड़ियां समीकरण है इन्हें सोल्यूशन किवें आपां पता करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल की होंदा तुसीं लिखना है आ लिखना है अपॉन ए वन बाय ए टू बी वन बाय बी टू, हजे मैं कोई साइन नहीं पाया ना कोई इक्वल टू का ना कोई नॉट इक्वल टू का, ये अगो आप जो सॉल्व करो उस बाद मैं दसूँ किवें निशान पैणगे। हुण आपां कोल फर्स्ट ऑफ ऑल की है टू वैल्यू है इहदे की आपां कोल थ्री है इहदे की आपां कोल थ्री इहदे की आपां कोल माइनस फोर है राजे, ठीक है राजे। हुण इहनां च की करना तुसीं राजे क्रॉस मल्टीप्लाई करो जे उपर थले कट होंदे तां कट सकदे हो, कईआं नूं की है जिहड़े क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करन दा मैथड ज्यादा वधिया लगदा। हुण मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगी टू इंटू माइनस फोर थ्री इंटू थ्री ये आ गया माइनस एट ए की आ गया नाइन आ गया, दोनों की है नॉट इक्वल इक्वल ही है ना, तो आप इतो शुरू करेंगे साइन लगाने राजे। कई बार थोड़ा ये पता नहीं लगता कि लाके करना है एक तुम हमेशा की करना निशान बाद च लाया करो इक्वल टू नॉट इक्वल टू का उदू पता लग जाता अपने को जो एक ही है दोनों जो ए वन बाय ए टू नॉट इक्वल टू बी वन बाय बी टू की कंडीशन बन गई, पहली कंडीशन यह बन गई। इस कंडीशन का मतलब होंगे कि जेडे दो चला समी समीकरण के जोड़े है जो आप इन्हों हल करा इन्हों का सोल्यूशन केव जाऊगा, यह सोल्यूशन होगा विलक्षण हल है भाव एक हल है, यह मतलब की होंगे विलक्षण हल है विलक्षण हल है मतलब कि वन सोल्यूशन, ठीक है। हुण इह मतलब कि विलक्षण हल है इहदा मतलब होंदा है वन सोल्यूशन भी कह देंदे आ, इस नूं आपां बोल देंदे संगत भी बोल देंदे आ, जिहदे किन्ने किन्ने नाम होंदे जदों ए वन बाय ए टू नॉट इक्वल टू बी वन बाय बी टू होवे उह विलक्षण हल होंदा, फिर आप लिख देंदे इंग्लिश च वन सोल्यूशन है ते इहनूं होर की बोलदे संगत भी जोड़ा बोल देंदे संगत जोड़ा है, ठीक है ना जी। इहनूं इंग्लिश च बोल देंदे कंसिस्टेंट,
सोल्यूशन। देखो तो जी जब पता लग गया विलक्षण हालत है संगत जोड़ है। तीजे नंबर से जेड़ा एदा ग्राफ किहो जिहा बनूगा, एदा ग्राफ किहो जिहा बनूगा जो थोड़े को आह कंडीशन आ जाऊगी, एदा ग्राफ होगा काटनिया रेखावां, काटनिया रेखावां। असं ध्यान रखना यदि पहली कंडीशन यह बनूगी, दूजी ए बन जाती है, तीजी ए है। थोड़े कोई भी क्वेश्चन वन मार्क्स क्वेश्चन आ जाता है यह लिखा आ सकता है कि जो आह कंडीशन दी होगी कहेंगे दसो कि ये कि सोल्यूशन है तो तुम लिखोगे विलक्षण हल है। जे कई बार आ जाता है कि दसो कि यह संगत है कि संगत जोड़ है तो तुम लिख दोगे कि संगत है, ठीक है कंसिस्टेंट लिखोगे। फिर थोड़ा पूछ लेंगे वन मार्क्स क्वेश्चन कि ये जो यह जहाँ सोल्यूशन होगा तो थोड़े को ग्राफ के रेखावं बन गई तो तुम लिखोगे कि रेखावं बन गई काटवे रेखावं बन गई। कहेंगे ग्राफिकली रिप्रजेंट किए करेंगे आप शो कर देंगे कि यह ग्राफ इस तरह बनूगा काटवे रेखावं, ठीक है ना जी। हम यह होगा फर्स्ट ऑफ ऑल अपने को सैकेंड राजे। हम तुम कहो इतने सी वन सी टू यूज ही है, सी वन सी टू इतने यूज क्यों नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी पहले स्टैप दोनों की नॉट इक्वल आ गए। जे मान लो राजे इतने इक्वल आए थे और हम अपने स्टैप तो पता लगेगा उतो पता लगेगा कि सी वन सी टू कितने यूज होंगे। और हम आप इतने फिर लिखा ए वन बाय ए टू बी वन बाय बी टू, ठीक है राजे। तो हम आप वैल्यू पर थ्री बाय सिक्स तो इतने जो फोर बाय एट, ठीक है राजे। हम आप इतने क्रॉस मल्टीप्लाई करा थ्री इंटू एट फोर इंटू सिक्स ये भी 24 आ गया तो आ भी क्या आ गया 24 आ गया। ये दोनों इक्वल आ गए जो राजे इक्वल आ जाए फर्स्ट ऑफ ऑल दोनों इक्वल आ जाए तो उस आप सी वन सी टू का रिजल्ट चेक करें क्योंकि उस बाद बिना पता नहीं लगना इतने केड़ा सोल्यूशन बनूगा। तो हम आप लिख देंगे सी वन बाय सी टू इतने भी हजे निशान नहीं लगाना ये भी आप जाके अगे जाके लगावे एक फाइव ओवर सैवन, ठीक है। हम आप इन्हों की क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करा इन छोड़ दो हम करा फोर इंटू सैवन ए फाइव इंटू एट इतने कि आ गया 28 ए कि आ गया 40। इट मीन दोनों की आ रहे नॉट इक्वल आ रहे हैं इतने की है नॉट इक्वल जरूरी तुम इन्हें दोवों की मल्टीप्लीकेशन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करनी तुम इधर भी इन्होंने दोवों की भी कर सकते हो राजे, ठीक है। हूँ ये कि अपने को नॉट इक्वल आ गया ये नॉट इक्वल है तो इतने आपको कहड़ा साइन पा लेंगे नॉट इक्वल इतने कहड़ा साइन पा लेंगे नॉट इक्वल। कंडीशन याद रखनी है जो पहले दोनों इक्वल हो तो तीसरे वाला नॉट इक्वल आ जाए तो उत्थे की कंडीशन होंगी है पहली होंगी है विलक्षण हल नहीं है, विलक्षण हल नहीं है इंग्लिश बोलते नो सोल्यूशन, ठीक है। सेकंड नंबर च एक ही होंगे ये संगत जोड़ा होंगे एक ही होगा असंगत, इनकंसिस्टेंट। तीसरे नंबर से यदा ग्राफ के बनूगा समांतर रेखावां के बनूगा ग्राफ यदा समांतर रेखावां पैरेलल लाइन्स, ठीक है। जो कि ग्राफ की रिप्रेजेंट कर देंगे इस तरह बनूगा यदा इस तरह ग्राफ होगा जो कि होंगे पैरेलल लाइन्स होंगे, ठीक है राजे। पता लग गया थोड़े को सैकेंड स्टैप के ये जो दोनों पहले इक्वल आ तो थर्ड वाला नॉट इक्वल हो केड़ा कंडीशन होंगी उदो नो सोल्यूशन विलक्षण हल नहीं है तो होंगे संगत जोड़ा इनकंसिस्टेंट। तो तीजा जो ग्राफ की होंगे समांतर रेखावं बन गई तो उन्होंने की बोलते हैं कि लाइन होंगी पैरेलल लाइन होंगी वह ग्राफ तुम इस तरह का दिखूंगा, ठीक है। ये सारे राजे वन मार्क्स क्वेश्चन है इन एज इट इज ही अपने माइंड रखने कॉपी भी एज इट नोट करोगे थोड़े को, ठीक है। हम थर्ड स्टैप हम ये भी उम्मीद करना पहला ए वन बाय ए टू बी वन बाय बी टू, ठीक है। हम वैल्यू पुट करो वन बाय टू इतने की आ गया वन बाय टू क्रॉस मल्टीप्लाई करा टू आ गया इक्वल टू का साइन पा दो इतनी इक्वल आ गया। हम आप सी वन सी टू यूज करा सी वन बाय सी टू, ठीक है। इतने वैल्यू पुट कर दो टू बाय फोर राज फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करा वन इंटू फोर कितना आ गया फोर टू इंटू टू कितना आ गया जी फोर आ गया ये भी क्या आ गए इक्वल आ गए इट मीन ये भी इक्वल है। हम इस कंडीशन च की आ गया राजे तीनों के तीनों इक्वल आ गए ए वन बाय ए टू बी वन बाय बी टू इजिकल टू सी वन बाय सी टू तीनों के तीनों इक्वल आ जाए तो उदो कंडीशन की होंगी राजे थोड़े को असीमत रूप विच असीमत रूप विच कई हल हैं
ਇਹਨੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਇਨਫਾਈਨਾਈਟ ਮੈਨੀ ਸੋਲੂਸ਼ਨ। ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ 'ਚ ਇਹ ਸੇਮ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜੇ ਇਹ ਸੰਗਤ ਜੋੜ ਹੈ ਫਸਟ ਤੇ ਥਰਡ ਵਾਲਾ ਸੰਗਤ ਜੋੜ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਫਸਟ ਥਰਡ ਵਾਲਾ ਇਕੱਲਾ ਸੰਗਤ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕਿੰਡ ਵਾਲਾ ਨੋ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਵਾਲਾ, ਇਹ ਵੀ ਸੰਗਤ ਹੁੰਦਾ। थर्ड ये था ग्राफ की होगा संपत्ति रेखा, संपत्ति रेखावा, ठीक है। कंसिस्टेंस लाइन मतलब की होंगे है लाइन के उपर लाइन, जी फर्स्ट लाइन जी फर्स्ट की लाइन बनूगी ओर उपर से यह दूजी लाइन आ जाएगी, वो पहली दूजी कवर कर दूंगी। हम मान लो सपोज लगता मैं ग्राफ बनाऊंगी, मान लो पहली रेख रेखी समीकरण की है दूजी रेट उपर ही आ जाएगी, एज इट इज उपर आ जाएगी, अपने को असीमत रूप कई हल हैं, ठीक है ना जी। ये तीनों कंडीशन सू पता लग गया हम की अपने को तीनों कंडीशन रिलेटेड को जो की राजे वन मार्क्स क्वेश्चन बनते हैं, इन्होंने फिर चंगी तरह याद करना अभी कॉपी से सॉल्व भी करना। नैक्सट अगो आप करा ग्राफिक मैथड।